Good morning everyone. Myself Dr. Jyotika Agrari Kapoor. I am a classical homeopath practicing in Ludhiana since 12 years. और मेरे चैनल का नाम है क्लासिकल व्यू ऑफ होम्योपैथी। तो मैं क्लासिकल होम्योपैथिक प्रैक्टिस करती हूँ और आज हम कफ की सेकंड वीडियो बनाने जा रहे हैं। फर्स्ट वीडियो मैंने अभी कुछ दिन पहले 2 दिन पहले ही बनाई है। तो उसमें मैंने सिर्फ एक जनरल इंट्रोडक्शन दिया है कफ का, कि कफ किस तरह के मतलब कितने टाइप्स की कफ्स होती हैं अकॉर्डिंग टू देयर करेक्टर एंड अकॉर्डिंग टू टाइम पीरियड। तो उसमें मैंने बस एक सिंपल सा इंट्रोडक्शन दिया था। आज मैं कफ की कुछ होम्योपैथिक मिरेकुलस होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में डिस्कस करने जा रही हूँ। थोड़ा डीप में डिस्कस करेंगे। तो इसमें मैं आज कफ की 3 बहुत ही अच्छी मतलब बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ होने वाली मेडिसिन के बारे में बताऊंगी। 3 मेडिसिन होंगी उसमें। इसमें हमने कफ का करेक्टर भी बताना है, जो फिज़िकल है कफ के, वो किस तरह की कफ होएगी इन मेडिसिन में, और उसके साथ साथ उसके मेंटल सिम्टम्स भी बताएंगे कि इस तरह की कफ वाला पेशेंट अगर आता है तो वो मेंटली कैसे बिहेव करता है। तो वो साथ साथ में चलेगा, क्योंकि क्लासिकल है हम, तो क्लासिकल में हमारा मेंटल लेवल ज़रूर आना चाहिए। तो मेंटल लेवल पे वो कैसा होता है पेशेंट, वो भी हम साथ साथ में डिस्कस करेंगे। तो सबसे फर्स्ट हम मेडिसिन है हमारी जो बहुत ही ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ होती है, एकोनाइट। सेकंड हमारी स्पॉन्जिया है और थर्ड है ड्रोसेरा। ठीक है, ये 3 मेडिसिन हैं। तो विंटर्स की वजह से जो कफ़ हमको हो रही है आजकल, जैसे विंटर सीज़न चल रहा है, उसमें टेम्परेचर डाउन होने की वजह से कफ़ कोल्ड हो रहा है लोगों को। तो उसकी वजह से क्या होता है कि क्राउपी कफ़ हो जाती है। क्राउपी कफ़ में क्या होता है, क्राउपी कफ़ में गला बैठ जाता है हमारा, और इसमें हमारे लैरिंग्स और ट्रैकिया में इन्फ्लेमेशन हो जाती है, और खांसते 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 डिज्निया मतलब सांस उखड़ना शुरू, डिज्नी कंडीशन आ जाती है। और आवाज़ कैसी हो जाती है, पेशेंट की कर्कश आवाज़ हो जाएगी, या जैसे हम बोलते थे ना गला बैठ गया है, अजीब सी आवाज़ हो जाती है, कर्कश सी आवाज़ हो जाती है, और कई बार चोकिंग सी फीलिंग होने लगती है ना। तो इसमें हमारे कुछ मेडिसिन हैं, जैसे क्रॉपी जो कफ होती है या क्रॉपी कंडीशन के लिए हमारे एकोनाइट भी है और हिपरसल्फ है और हमारी स्पॉन्जिया है। ठीक है, तो इसमें हम सबसे फर्स्ट मेडिसिन हम लेने जा रहे हैं एकोनाइट। एकोनाइट हमारा जब भी कोई भी फर्स्ट स्टेज आती है किसी भी बीमारी की, जैसे अभी शुरुआत ही हुई है, तो वहाँ पे हम बोलते हैं एकोनाइट देनी चाहिए। तो ड्यू टू एक्सपोजर ऑफ कोल्ड वेदर, मतलब कोल्ड वेदर में एकदम से जैसे हवा लगी और उसकी वजह से गले में खराश सी फील होने लगी पेशेंट को, और सोर थ्रोट सा फील होने लग गया, तो वहाँ पे अगर आप उसी स्टेज में तुरंत एकोनाइट दे देंगे तो वो प्रॉब्लम आगे बढ़ती नहीं है। तो इस तरह की कंडीशन में हम एकोनाइट से स्टार्ट करते हैं। ड्यू टू एक्सपोजर ऑफ कोल्ड वेदर, ठंड के एक्सपोजर से खांसी, सर्दी में कफ, गला बैठ जाता है इसमें, और कफ किसकी वजह से, कोल्ड एक्सपोजर की वजह से। इसकी जो कफ होती है वो कैसी होती है, बिल्कुल ड्राई होती है, रेशा नहीं होता उसमें, क्योंकि वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में ही होती है इन्फेक्शन। वो मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक को डिवाइड करके कि कफ कैसी होती है। तो कफ इसकी कैसी होगी, ड्राई होगी, क्राउपी कफ होएगी, गला बैठ जाएगा कोल्ड एक्सपोजर की वजह से। ठीक है, और एकोनाइट और बेलाडोना दोनों हम बहुत कंफ्यूज होते हैं कई बार, एकोनाइट और बेलाडोना। तो इसका हम डिफरेंशिएट डायग्नोसिस बता दें थोड़ा सा, कि जो एकोनाइट होती है इसमें भी सडन वायलेंट ऑनसेट होता है, बेलाडोना में भी सडन वायलेंट ऑनसेट होता है एकदम से। तो एकोनाइट में मगर क्या होता है, जो एकोनाइट की स्किन होती है वो बिल्कुल ड्राई होती है, और बेलाडोना की जो स्किन होती है वो मॉइस्ट होती है, स्वेटी वाली होती है बेलाडोना की, और एकोनाइट की बिल्कुल ड्राई स्किन होती है। तो यहाँ से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं एकोनाइट और बेलाडोना में। और हमारे एकोनाइट में है एलिमेंट्स फ्रॉम सडन फियर, मतलब एकदम से कोई फियर आ जाए, एकदम से कोई शॉक लगे, उसकी वजह से भी एकोनाइट में एलिमेंट्स आने लगते हैं, सडन अटैक हो, सडन वायलेंट कोई भी चीज़ सडन वायलेंट हो सकती है, ज़रूरी नहीं मेंटल लेवल पे ही हो। सडन वायलेंट कोल्ड वेदर, एकदम से चेंज हो गया वेदर, एकदम गर्म था मौसम, एकदम से ठंडा मौसम आ गया, तो वो भी सडन चेंज वेदर हो गया। सडन वायलेंट कोई हवा एकदम से आ गई, ठंडी हवा, तो वहाँ पर भी हम उसको भी एलिमेंट्स एज अ एलिमेंट ले सकते हैं। ठीक है, इसमें हमारा पेशेंट कैसा होता है, रेस्टलेस होता है बहुत ज़्यादा। ठीक है, और ड्राई कोल्ड वेदर की वजह से प्रॉब्लम आती है।
एक्यूट स्टेज ऑफ एनी डिजीज़ में हम देते हैं। जो एकोनाइट का फेस कैसा होता है, मैंने एकोनाइट की एक अलग भी वीडियो बनाई है, उसका भी मैं लिंक दे दूँगी, आप वहाँ जाके भी एकोनाइट के बारे में डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। तो एकोनाइट का जो फेस कैसा होता है, प्लेथोरिक फेस होता है, पूरा ब्लडेड, मतलब फुल ब्लडेड, जैसे लगता है चेहरे पे एकदम कंजेशन हो रखी है, वैसा फेस होता है इसका, फुल ब्लडेड फेस, ठीक है। और अगर हम इसके मेंटल सिम्टम्स में जाएं एकोनाइट के, तो एकोनाइट जो होता है बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है हर चीज़ को लेके, मेंटली भी बहुत सेंसिटिव होता है, पेन को लेके बहुत सेंसिटिव होता है। जरा सी उसको पेन होएगी तो वो चीखेगा, चिल्लाएगा, है ना, क्राई करेगा, ठीक है, कंप्लेन करेगा। और हमने एकोनाइट का पढ़ा था, जो मैं लिंक में डाल दूंगी ऐसे इसमें, उसमें मैंने डिटेल में बताया। इसमें मैं थोड़ा सा ब्रीफ में बता देती हूँ एकोनाइट के बारे में। एकोनाइट का पेशेंट जब आएगा कफ की कंप्लेन लेके या कोई भी कंप्लेन लेके आता है, तो पेशेंट को हमेशा ये रहता है कि मुझे जल्दी से जल्दी, डॉक्टर साहब मुझे जल्दी से जल्दी आराम दे दो। तो इसमें एक रूब्रिक होता है, कैरिड डिज़ायर टू बी कैरिड फास्ट। उसको जल्दी से आराम चाहिए, वो बोलेगा या तो मुझे इंजेक्शन ही लगा दो या फिर मुझे कोई हार्ड सी दवा दे दो ताकि मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ, ठीक। इस तरह की उसकी कन्वर्सेशन होती है डॉक्टर के साथ। यहाँ पर आप सोच सकते हो कि ये एकोनाइट हो सकता है। आर्सेनिक में भी है कैरिड डिज़ायर टू बी कैरिड फास्ट, है ना। तो और इसमें क्या है, लाइट डिज़ायर होती है, इसका एक रूब्रिक है लाइट डिज़ायर। लाइट डिज़ायर वाला पेशेंट कैसे आपको पता चलता है? लाइट डिज़ायर मतलब वो पेशेंट बोलेगा हमेशा कि डॉक्टर साहब कोई टेस्ट कराने की ज़रूरत तो नहीं है, कोई एक्सरे तो नहीं निकलवाना चेस्ट का, कफ हो रही है मुझे, कहीं एक्सरे की तो ज़रूरत नहीं है, या कोई ब्लड टेस्ट तो नहीं करवाना, वो इस तरह से आपसे पूछेगा। तो यहाँ पे आप लाइट डिज़ायर ले सकते हो। बहुत ही कम्युनिकेटिव होता है, ठीक है, अपनी जो प्रॉब्लम है वो प्रॉपर तरीके से आपको डिस्क्राइब करेगा, बताएगा, है ना। कम्युनिकेटिव होता है। क्यों होता है कम्युनिकेटिव? क्योंकि हर एक रूब्रिक का एक कारण होता है, उसके पीछे क्यों है वो। तो कम्युनिकेटिव एकोनाइट इसलिए है क्योंकि एकोनाइट की जो थीम है, या एकोनाइट एक तो एंजाइटी है इसके थीम, है ना, एगोनी। तो ये इसके अंदर फियर बहुत है। फियर की वजह से क्या है, फियर कैसे आराम मिलेगा? जब उसको कोई सांत्वना देगा, कोई उसको एश्योर करेगा, ठीक है। तो इसमें एश्योरेंस चाहिए होती है हमेशा एकोनाइट को। वो इसीलिए अपनी सारी प्रॉब्लम्स कम्युनिकेट करता है, बताता है दूसरों को, ताकि वहाँ से उसको कोई एश्योरेंस मिले, कोई सांत्वना मिले कि हाँ कोई नहीं, ठीक हो जाएगा, ये हो जाएगा। इससे उसको बहुत आराम मिलता है। तो इसलिए उसको लाइट मिलती है वहाँ से, है ना। एक एश्योरेंस मिलेगा, तो एश्योरेंस क्या है, एक लाइट है उसके लिए। तो इसलिए उसको वो कम्युनिकेटिव होता है, तसल्ली मिलती है उसको। और एक इसका रूब्रिक है डिल्यूजन शीप ड्राइविंग, है ना। शीप ड्राइविंग मतलब भेड़ चाल चलने वाला। जैसे कोई पेशेंट है, वो उसमें हम कैसे पता कर सकते हैं इसको, कि वो बोलेगा कि हमने पूछा कि आप कैसे आए हमारे पास, या कैसे, मतलब कोई ऐड देख के आए या किसी ने रेफ़र किया आपको, आपके किसी रिलेटिव। तो वो बोलेगा हाँ मेरा एक रिलेटिव है, वो आपसे मेडिसिन लेते हैं और वो काफ़ी ठीक है, तो मैंने सोचा चलो मैं भी आपसे ट्राई करता हूँ। तो मतलब वो ऐसी जगह पे जाता है जहाँ पर दूसरा चल चुका है ना। तो वो भेड़ चाल, जैसे लीडर नहीं होता एकोनाइट, तो वो फॉलो करने वाला होता है। तो वो ऐसी जगह पे जाएगा जहाँ पे एक्सपीरियंस कोई ले चुका है, ठीक है। ये हो गया हमारा डिल्यूजन शीप ड्राइविंग। इन्फ्लुएंस्ड हो जाता है बहुत ईजिली, फॉलो द पाथ, सिक्योरिटी मिलती है उसको उस पाथ पे, इसलिए वो फॉलो करता है। और एकोनाइट को क्या चीज़ अफेक्ट करती है सबसे ज़्यादा? एकोनाइट को डार्कनेस बहुत अफेक्ट करता है। एकोनाइट जो है डार्कनेस बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसीलिए वो कम्युनिकेट करता है। और लाइट डिज़ायर में है कि मतलब उस टेस्ट करवा ले, पता चल जाए कि क्या है क्या नहीं है, ठीक है। और एलिमेंट्स फ्रॉम हरी में पढ़ा है, इसका एक रूब्रिक है एलिमेंट्स फ्रॉम हरी में, मतलब वही कि मुझे जल्दी से इंजेक्शन लगा दो जल्दी से, उसकी वजह से भी एलिमेंट्स आ जाते हैं इसके अंदर। और किस तरह के क्वेश्चंस पूछता है एकोनाइट? एकोनाइट क्वेश्चन पूछेगा, विल यू एबल टू ट्रीट दिस डिजीज़। उसको मतलब पेशेंट जो है डॉक्टर से पूछता है कि आप ये मेरी बीमारी ठीक कर सकते हो आप, मतलब आपकी जो होम्योपैथी है क्या वो इस तरह की बीमारियों को ठीक कर सकती है? इस तरह के क्वेश्चंस पूछता है लाइट के लिए, कि उसको कुछ होप मिले कि हाँ डॉक्टर बोले हाँ ऐसे तो हमने कई सारे पेशेंट ठीक किए हैं, तो उसको एक होप मिलती है, एक लाइट मिलती है। तो जब उसको एश्योरेंस मिल जाती है तो वो आपके साथ परसिवरेंस में चला जाता है, आपके साथ मतलब कंटिन्यूसली बहुत ही अच्छे मैनर में मेडिसिन खाता है, प्रॉपर तरीके से। परसिवरेंस मतलब ये होता है कि वो पूरा फॉलो करता है, आपको अच्छे से फॉलो करता है।
और कई पेशेंट जो एकोनाइट के जो पेशेंट होते हैं वो इतने उनके अंदर फियर एंग्जाइटी होती है, बार बार आपको कॉल करेंगे बार बार, क्योंकि उनकी एंग्जाइटी जल्दी से शांत नहीं होती, तो एश्योरेंस के लिए बार बार आपको कॉल करेंगे। और अगर आपने रूडली उनसे बात कर दी, क्योंकि कई बार डॉक्टर भी इरिटेट हो जाता है, तो अगर आपने रूडली उसको कुछ बोल दिया तो वो फिर बहुत हर्ट हो जाते हैं, फिर डेथ में चले जाते हैं, मतलब वो रिलेशन भी ख़त्म कर देंगे आपसे, आपके पास आना बंद कर देंगे अगर आपने रूडली उनसे बात कर ली तो। और एक रूब्रिक है इसमें, जेस्टिंग कैन नॉट टेक अ जोक, ठीक है। और मतलब अगर आप वो बीमार है और आपने कोई ऐसे जोक क्रैक कर दिया तो उसको लगेगा कि ये क्या, मैं बीमार हूँ और डॉक्टर साहब को मजाक सूझ रहा है, मतलब इस तरह के जोक्स नहीं लेता वो, उसको ये होता है कैरी मी फास्ट। एंग्जाइटी अल्टरनेटिंग विद इंडिफरेंस, ये है इसका रूब्रिक, मतलब उसको इतनी एंग्जाइटी होती है, इतनी एंग्जाइटी, जब उसको एश्योरेंस मिल जाता है तो वो इंडिफरेंस में चला जाता है, फिर उसको लगता है हाँ चलो मेरा डॉक्टर है वो संभाल लेगा अगर कुछ प्रॉब्लम होगी, तो फिर वो इंडिफरेंस में भी चला जाता है, ठीक है। कम्युनिकेटिव होता है और किसी को भी अपनी प्रॉब्लम बताता रहेगा एश्योरेंस के लिए। अच्छा, और इसकी कफ का कैरेक्टर कैसा होता है, जो एकोनाइट का कफ होता है बहुत ड्राई होता है, क्रॉपी होता है, होर्सनेस होती है उसमें, जैसे गले में खराश सी, सफोकेटिव होती है, और लाउड होता है, बहुत तेज आवाज़ वाला, रफ, क्रॉकिंग, हार्ड, रिंगिंग, विस्लिंग ऑन एक्सपिरेशन, ठीक है। और जब वो एक्सपिरेशन और इंस्पिरेशन और इंस्पिरेशन जब हम सांस लेते हैं, एक्सपिरेशन मतलब जब सांस निकालते हैं, तो एक्सपिरेशन में इसमें विस्लिंग साउंड आपको सुनाई देगी। इसी का ठीक उल्टा होता है, इंस्पिरेशन में विस्लिंग साउंड अगर सुनाई देती है तो उसमें कॉस्टिकम है और स्पॉन्जिया है, ठीक है। तो इसका फीवर कैसा होता है एकोनाइट का, ड्राई स्किन होती है इसकी, हॉट रेड फेस होता है, बर्निंग थर्स्ट, बहुत ज़्यादा प्यास लगती है उसको, लार्ज क्वांटिटी ऑफ वाटर, ठीक है। तो ये हमारा एकोनाइट का कफ हो गया, एकोनाइट का मेंटल सिम्टम। मतलब आप कफ, ये नहीं कि सिर्फ कफ का कैरेक्टर देख के ही आपने मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर दी, उसके साथ साथ मेंटल जो स्टेट है एकोनाइट वाली वो भी पेशेंट के अंदर दिखनी चाहिए, तभी आपकी एक्यूरेट मेडिसिन काम करेगी वहाँ पर। तो सेकंड हमारी मेडिसिन है स्पॉन्जिया। स्पॉन्जिया भी बहुत ही मिरेकुलस इफेक्ट दिखाती है ड्राई कफ पर, और इसकी जो खांसी होती है वो बहुत ही पिक्यूलियर टाइप की खांसी होती है, और मतलब बहुत लाउड होती है और बहुत ही मतलब पिक्यूलियर साउंड होती है इसकी। और जैसे हम बोलते हैं मतलब आरी से जैसे हम लकड़ी घिस रहे हैं वैसी आवाज़ बोलते हैं इसकी होती है। तो ये खांसी कैसी होती है मतलब इतनी तेज अंदर से जैसे लगता है कुछ हॉलो सा है, और मैं अभी इतने अच्छे से निकाल नहीं पा रही, मगर इसकी साउंड जो होती है बिल्कुल ही मतलब बहुत जैसे पिक्यूलियर साउंड होती है इसकी, ठीक है, है ना, ऐसी खांसी होती है इसकी, तेज होती है खांसी, और पानी पीने से इसको थोड़ा आराम मिलता है। एब्सोल्युटली ड्राई होती है, मतलब इसकी खांसी जब आप सुनेंगे तो आपको बिल्कुल फील होएगा कि ये बिल्कुल सूखी खांसी है, हश हश की आवाज़ जैसे होती है ना वैसे। और बेटर बाय वार्म ड्रिंक्स, हल्का कोसा पानी पीने से, हल्का गर्म चाय कॉफ़ी लेने से इसको थोड़ा आराम मिलता है, ठीक है। और इसकी खांसी ऐसी क्यों होती है, देखिए हमारा जो बॉडी एज अ डिजीज़ हमको दिखा रहा है वो हमारे मेंटल लेवल पे कहीं ना कहीं कोई चीज़ ऐसी होती है जो एज अ फिज़िकल सिम्टम हमको शो होती है। तो खांसी ऐसी क्यों होती है इसकी, वो खांसी मतलब एकदम सडन वायलेंट टाइप की खांसी, मतलब एकदम बंदा शांत बैठा और एकदम से जब वो खांसेगा तो आप एकदम से चौंक जाओगे, अरे ये कैसी साउंड है, इस तरह की खांसी होती है इसकी। तो स्पॉन्जिया का जो की पर्सनैलिटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा मतलब बोलते हैं ना इसको, ये हार्ट की मेडिसिन है, दिल से सोचने वाला बंदा होता है, तो दिल से हर एक चीज़ करता है, ये बहुत इमोशनल होता है, बहुत केयरिंग होता है, फैमिली ओरिएंटेड होता है, अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ करता है, मतलब अपने करियर को के लिए भी कॉम्प्रोमाइज़ कर जाता है, अगर फैमिली को पहले प्रेफरेंस देता है, कैरियर को इतना अपने प्रेफरेंस नहीं देता है, तो वो हर सबका करता रहता है। जैसे कोई हाउसवाइफ है या कोई लेडी है, वो घर में सभी के लिए कर रही है, उसने अपना मतलब अपना प्रोफेशन भी सेक्रीफाइस कर दिया फैमिली की केयर करने के लिए, सब कुछ कर दिया और वो सबके लिए कर रही है, मगर उसको उसका रेसिप्रोकल नहीं मिल पा रहा है, तो वो एक एंगर, एक गुस्सा उसके अंदर, उसके इमोशंस वो सब अंदर दबे रहते हैं, और वो दबे रहने की वजह से फॉर द टाइम पीरियड वो
मतलब काफ़ी टाइम पीरियड जब हो जाता है तो वो दबे दबे रहने से वो एक फिजिकल सिम्टम्स के रूप में बॉडी उसको शो करती है एज अ कफ। तो उस तरह की खांसी है इसकी, है ना। वो खांसी क्यों है ऐसी वो मैंने आपको बता दिया। इसमें हमारे रूब्रिक है एलिमेंट्स फ्रॉम सप्रेस्ड एंगर, हिडन एंगर इमोशन जस्ट लाइक हिडन कफ, ठीक है। तो और हमारा इसमें एक एंगर से रिलेटेड एंगर इंक्लाइन टू वैक्स अदर्स, मतलब दूसरों को जैसे वो दूसरों के लिए करती रहती है तो उससे रिलेटेड है हमारा एंगर इंक्लाइन टू वैक्स अदर। इस पेशेंट इसमें कैसा है, पेशेंट जब खांसता है ना तो उसमें या सांस लेता है तो ऐसा लगता है जैसे स्पॉन्ज के थ्रू सांस ले रहा है। स्पॉन्जिया हमारा उसी से बना है, तो स्पॉन्ज के थ्रू जैसे सांस ले रहा हो उस तरह की इसकी ब्रीदिंग होती है। खू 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 वाली खांसी होती है, इसको कुकुर खांसी भी बोल देते हैं हम इसको। और ऑपरेशन हीट ऑफ चेस्ट विद सडन वीकनेस, ठीक है। चेस्ट में मतलब उसको फीलिंग होएगी ऑप्रेस्ड हो गई है और वीकनेस फील होएगी उसको। फुलनेस इन चेस्ट, ऑपरेशन इन ऑफ ब्रीदिंग, सफोकेटिक फीलिंग इन चेस्ट, ठीक है। और उसको सफोकेशन सी फील होएगी। अब हम इसका माइंड थोड़ा सा देखेंगे, थोड़ा तो मैंने बता ही दिया। इसको हम एक हार्ट रेमेडी बोलते हैं। हार्ट की डिजीज़ में भी इसको हम बहुत यूज़ करते हैं। तो ये मैंने बताया कि वो हार्ट से हर एक चीज़ अपनी दिल से करता है बंदा, इमोशनल होता है। और अगर हम माइंड, सोल और बॉडी देखें स्पॉन्जिया की कैसी होती है, व्हाट इज़ द सफोकेशन ऑफ स्पॉन्जिया। स्पॉन्जिया का सफोकेशन क्या है, उसके अंदर एक सफोकेशन है। तो उसका सफोकेशन क्या है, उसका सफोकेशन है उसकी पर्टिनेसिटी, ठीक है। पर्टिनेसिटी मतलब क्या होता है, जिद्दी पूरा, है ना। तो बहुत स्टबर्न होता है, बहुत टिनीशियस होता है, ठीक है। और इसका जो कफ होता है वो भी ऐसे ही होता है, बहुत ज़िद्दी कफ, है ना, बहुत ज़िद्दी, जो जल्दी से ठीक ना होने वाला कफ हो। और इसका जो बलगम निकलता है, म्यूकस निकलता है, स्पुटम निकलता है, वो भी ऐसे ही ज़िद्दी होता है। अगर वो आप उसको स्पिट आउट करेंगे वॉश बेसिन में, सिंक में आप स्पिट आउट कर रहे हैं तो वो चिपक जाता है, चिपट, मतलब एकदम ऐसा होता है उसका कफ कि वो एक बार चिपक गया तो उसको पानी से भी आप 2-3 बार डालो तब भी वो साफ़ नहीं होता। इस तरह का इसका बलगम होता है, स्पुटम होता है। तो यहाँ से आप सोच सकते हैं, ठीक है। तो इसकी जो पर्टिनेसिटी है वो उसके मेंटल लेवल पे पूरी सेट है, तो उसकी वजह से ही उसकी कफ भी वैसे ही है, उसके कैरेक्टर्स जो हैं, उसके फिजिकल सिम्टम्स वैसे ही हैं, ठीक है। बहुत ज़िद्दी होता है ये। दे डोंट गिव अप, ठीक है, गिव अप नहीं करते ऐसे लोग, है ना। और दे वुड फाइट फॉर इट, मतलब कुछ भी चीज़ है, कोई भी उनकी लाइफ में ऐसी चीज़ है उसके लिए फ़ाइट करता है, जल्दी से छोड़ता नहीं है, ठीक है। और इसका बलगम भी बता दिया मैंने कैसा होता है, स्टिकी होता है, बहुत ज़्यादा चिकट होता है ना, चिपक जाता है बिल्कुल। और वेरी गुड हार्ट वाला बंदा होता है ये, डू एवरीथिंग फॉर अदर्स, है ना। और इसका एक है पर्ट मतलब पर्ट भी इसका एक रूब्रिक है। पर्ट मतलब क्या होता है हिंदी में, अगर हम इसका मीनिंग, हंसमुख होता है बहुत ज़्यादा। स्पॉन्जिया बहुत लाइट वेट होता है, बहुत खुश रहने वाला बंदा होता है, ठीक है। फ्रीवुलस होता है ना, बहुत ज़्यादा चिंता करने वाला नहीं, ऐसा दिखेगा आपको। और फट से कुछ भी बोल देगा, मतलब उसके अंदर ऐसा भी होता है कि कहाँ पे क्या चीज़ कैसे बोलनी चाहिए वो चीज़ें उसके अंदर नहीं होती हैं, ठीक है। जैसे हमारे पेशेंट है, कोई आया है, हम अंदर पेशेंट कोई देख रहे हैं, बाहर पेशेंट स्पॉन्जिया पेशेंट वेट कर रहा है, तो वो बार बार दरवाज़ा खोल के पूछेगा, और डॉक्टर साहब हो गया, कितना टाइम लगेगा, मतलब वो ऐसे मतलब आपको ऑकवर्ड करेगा, ऑकवर्ड एक्शंस होंगे उसके, मगर वो आपको बुरा नहीं लगेगा, मतलब उसके जो एक्शंस होंगे वो इस तरह से करेगा कि आपको बुरा नहीं लगेगा, एक फ्रिवलस मैनर में करेगा। आपको एक डिसरिस्पेक्टफुल तो लगेगा, बार बार बीच बीच में आके पूछ रहा है, मगर आपको उससे बुरा नहीं लगेगा। जैसे हमारा प्लेटिना है, कोलोसिंथ है, वो भी अगर इस तरह से पूछेंगे कि और भाई डॉक्टर साहब कितना टाइम लग गया, इतनी देर से क्या कर रहे हो, है ना, उस तरह से पूछेंगे, आपको हर्ट होएगा। मगर ये जो पूछता है वो ऐसे नहीं पूछता। पर्ट का मतलब ये एकदम से फट से कुछ भी कर देना, फट से कोई भी एक्शन कर देना, है ना, जिससे थोड़ा सा आपको ऑकवर्ड फील हो। तो इस तरह का होता है स्पॉन्जिया। और वाइवेशियस होता है, बिल्कुल वाइवेशियस होता है, लोकेशियस होता है, बहुत ज़्यादा बोलने वाला, ठीक है। लोकेशियस नहीं, सॉरी,
वाइवेशियस होता है, कम्युनिकेटिव होता है बहुत ज़्यादा, कम्युनिकेटिव और वाइवेशियस। जैसे लैक्सिस होता है ना, आपको लैक्सिस से बहुत कंपेयर मतलब मिलता जुलता लगता है ये। तो लैक्सिस और इसमें क्या डिफरेंस है कि लैक्सिस जो होता है वो कनिंग होता है, डिसीटफुल होता है, दिमाग से सोचता है हर एक चीज़ को, है ना। और ये जो होता है ये हम हर चीज़ दिल से सोचता है, ठीक है। तो इस तरह का होता है। ड्यूटीफुल होता है, फ्रिवुलस होता है, फास्टिडियस होता है, लाइक नक्स वोमिका। नक्स वोमिका से भी बहुत सिमिलर दिखता है आपको। नक्स वोमिका जो होता है, और इसमें क्या डिफरेंस है कि नक्स वोमिका जो होता है वो गोल ओरिएंटेड होता है और ये फैमिली ओरिएंटेड होता है। तो अगर जैसे कोई है बंदा, वो उसकी कोई मीटिंग है या कोई अपॉइंटमेंट है और उसी दिन उसकी और उसकी वाइफ की एनिवर्सरी है, तो लैक्सिस नक्स वोमिका क्या करेगा, वो अपनी अपॉइंटमेंट कभी कैंसिल नहीं करेगा, अपनी डील्स कभी कैंसिल नहीं करेगा, वो फर्स्ट प्रेफरेंस अपने गोल को देगा। मगर जो स्पॉन्जिया होता है ये भी एम्बिशियस होता है, मगर ये फर्स्ट प्रेफरेंस अपनी फैमिली को, अपने इवेंट्स को देगा, ठीक है। तो ये हम डिफरेंस देख सकते हैं। और डिफेंट होता है, ठीक है, बागी होता है, सिक्रेटिव होता है, डिक्टेटोरियल भी बहुत होता है ये स्पॉन्जिया, लाइक डल का मारा। और हाई स्पिरिटेड होता है, लाइक हायोसाइमस, ठीक है। हाई स्पिरिटेड मतलब चीज़ों को लाइटली लेना और उभरने की कोशिश करना उससे, ठीक है। कम्युनिकेटिव एक्सेसिव में पढ़ी है मेडिसिन। तो कम्युनिकेटिव जो अपनी प्रॉब्लम्स को शो करता है, मतलब स्पॉन्जिया इतने अच्छे से आपको हर एक चीज़ को डिस्क्राइब करेगा, एक्टिंग करेगा कि डॉक्टर साहब मतलब मेरे को खांसी ऐसी आती है ना, ऐसी आती है जैसे लगता है कि खास खास के ना, मतलब ऐसे एक्टिंग करके बताएगा, खास के जैसे सारा कुछ ही ख़त्म छिल गया है, ऐसे मतलब पूरी अच्छे से डिस्क्राइब करेगा कि मतलब मैं जब सोता हूँ ना तो नाक मेरी ऐसे बंद हो जाती है ना कि जैसे लगता है, मतलब उसके एक्शंस भी दिखेंगे साथ में। तो इस तरह का होता है, बहुत ही लाइवली उसके एक्शंस दिखते हैं। तो इसमें कम्युनिकेटिव एक्सेसिव होता है और एक है हमारा कम्युनिकेटिव एक्सपेंसिव। दो रूब्रिक्स हैं। तो कम्युनिकेटिव एक्सपेंसिव में क्या होता है, इतनी सी चीज़ को इतना करके दिखाना। और कम्युनिकेटिव एक्सेसिव में क्या होता है, इतनी सी चीज़ है वो उतनी ही दिखाएगा मगर उसको मैग्नीफाइंग करके दिखाएगा, मतलब इतने अच्छे से आपको समझा देगा मैग्नीफाई करके कि मतलब डॉक्टर पूरा तसल्ली हो जाएगी, अरे वाह इतने अच्छे से इसने डिस्क्राइब कर दिया कि अब तो मैं बहुत अच्छे से प्रिस्क्राइब कर दूंगा मेडिसिन। तो इस तरह का होता है। लाइट डिज़ायर होती है, इसमें भी ये भी बोलेगा, जैसे एकोनाइट में होता है कि मैं एक्सरे कराऊं क्या, कोई टेस्ट कराऊं क्या। और वेरी मच अटैच टू फैमिली है और बहुत ज़्यादा अटैच्ड होता है ये। और इसमें एक रूब्रिक है, ड्वेल्स ऑन पास्ट डिसएग्रेबल अकरेंसेस ऑन टॉर्मेंटेड बाय अ फ्राइटफुल सीन ऑफ सम मॉर्नफुल इवेंट इन पास्ट। मतलब जैसे पहले कभी कोई ऐसा हुआ है, उसके साथ कोई घटना हुई है या कोई उसके बहुत ही जिनके साथ अटैच था उनकी डेथ हो गई, तो वो जल्दी से उनको भूलता नहीं है, उनकी चीज़ों को याद करेगा। जैसे कोई बच्चा, उसके ग्रैंड मदर की डेथ हो गई तो वो बार बार याद करेगा, उनको बार बार पूछेगा। ये नहीं कि एक बार 2 दिन 4 दिन, मतलब साल बाद 2 साल बाद भी बार बार पूछेगा, अरे मेरे दादी मम्मा कहाँ चले गए, मुझे बहुत मज़ा आता था उनके साथ खेलने। मतलब बहुत डीपली अटैच्ड होता है ये फैमिली के साथ, ठीक है। ये हो गई हमारी स्पॉन्जिया। 2 मेडिसिन हो चुकी हैं। थर्ड मेडिसिन है ड्रोसेरा जो है, इसमें भी हमारे क्रूपी कफ है, हुपिंग कफ है, नाइट कफ है। इसका बहुत पिक्यूलियर है ड्रोसेरा का कि नाइट में इसको बहुत ज़्यादा कफ होती है। जैसे ही ये अपना सर तकिए पे लगाता है वैसे ही इसकी कफ स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। पैरोक्सिमल कफ है, पैरोक्सिम्स आएंगे 5-5 10-10 पैरोक्सिम्स आएंगे इसको, हाँ। और बलगम नहीं आएगी, कुत्ते वाली खांसी, सूखी खांसी, छाती में अकड़न, लेटने पे एग्रेवेशन एंड टॉकिंग एग्रेवेशन, बोलेगा जब एग्रेवेट होएगी। मिडनाइट एग्रेवेशन है इसमें। और दिन में इसको कैसी कफ आती है, मिलेट गन लाइक कफ। मतलब मिलेट गन लाइक मतलब जब वो कफ करेगा ना, खांसेगा तो वो रेशा सा एकदम निकल के बाहर फिक जाता है, इतनी तेज से जैसे कोई गन से कोई वो निकल रही है, गोली निकल रही है, इस तरह का कफ होता है इसका। ड्राई कफ विद रेस्टलेसनेस, चोकिंग सेंसेशन, जब भी ये खांसेगा अपने चेस्ट को ऐसे होल्ड करके खांसेगा ऐसे चेस्ट को जब भी खांसेगा चेस्ट को होल्ड करेगा। हार्श बार्किंग कफ विद ब्रेथलेसनेस, ठीक है। ब्रायोनिया में भी चेस्ट को होल्ड करके खांसता है। तो ब्रायोनिया भी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे क्योंकि 3 मेडिसिन ही बहुत डीप है, तो इसलिए ये वीडियो में मैं बस 3 मेडिसिन बताऊंगी। नेक्स्ट वीडियो जो होगी उसमें 4-5 मेडिसिन और बताऊंगी मैं। फिर इसका माइंड कैसा होता है, ड्रोसेरा का माइंड कैसा होता है। कफ तो हमने देख ली, इसकी ड्राई है, क्रॉपी है ना, नाइट एग्रेवेशन है।
ड्रोसेरा एक ऐसा प्लांट है, कार्निवोरस प्लांट होता है ये, कार्निवोरस इंसेक्टिवोरस प्लांट है जो इंसेक्ट्स खाता है, छोटे छोटे इंसेक्ट्स को खाता है। तो कैसे खाता है? ये छल से खाता है ना। इसका जो प्लांट होता है इसका कलर बहुत प्यारा होता है, खुशबू बहुत अच्छी होती है और फ्लावर्स इसके बड़े प्यारे से होते हैं। तो ये इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है अपनी खुशबू से, अपने कलर से, इन चीज़ों से अट्रैक्ट करके उनको मतलब उनको डिसीट करता है ताकि इंसेक्ट उसके अंदर आए। जैसे ही वो इंसेक्ट उसके अंदर आते हैं तो वो क्या करता है, अपने फ्लावर को, अपने लीव्स को बंद कर लेता है और उसके अंदर उसके जो भी डाइजेशन के लिए जो रस वगैरह निकलते हैं वो उसके अंदर जाके उसे न्यूट्रिशन लेता है। तो इसकी थीम जो होती है ना, ये छल से ही अपना शिकार करता है। तो इसका दिमाग, इसको ऐसे ही लोग मिलते हैं। इसकी थीम ही यही है। थीम जो है इसकी बिट्रेड एंड डिसीव्ड है। मतलब इसको ऐसा लगता है कि मेरे साथ धोखा हुआ है और मुझे छल से लूटा गया है, क्योंकि ये खुद भी ऐसे ही होता है। इसमें डिल्यूजन डिसीव्ड बीन है, डिल्यूजन शी इज़ बिट्रेड, ऐसा उसको लगता है कि उसको किसी ने धोखा दिया, उसको छल किया है, उसको लूटा है। और ऐसा इसको क्यों लगता है? क्योंकि मतलब उसको लगता है कि वो चारों तरफ से एनिमीज से घिरा हुआ है। डिल्यूजन सराउंडेड बाई एनिमीज, डिल्यूजन रेस्ट अलाउड हिम, एनिमीज नो, मतलब उसके दुश्मन उसको रेस्ट नहीं करने दे रहे, उसको बहुत परेशान कर रहे हैं। ऐसे दुश्मन उसको चैन नहीं लेने दे रहे हैं ना, ऐसे उसके दुश्मन हैं। और उसको क्या लगता है? डिल्यूजन ही इज़ परसिक्यूटेड, उसको लगता है कि उसको कोई तंग कर रहा है। परसिक्यूटेड मतलब तंग करना, हरास करना, उसको तंग कर रहे हैं लोग, उसके एनिमीज उसको तंग कर रहे हैं। डिल्यूजन ही इज़ परस्यूड, परस्यूड मतलब उसका कोई पीछा कर रहा है, उसके दुश्मन उसका पीछा कर रहे हैं, उसको परेशान कर रहे हैं। और सस्पिशियस हिज फ्रेंड बेस्ट, एक रूब्रिक इसका ये है कि मतलब वो इतना ज़्यादा सस्पिशियस होता है, इतना ज़्यादा सस्पिशियस होता है कि वो अपने जो बहुत अच्छे फ्रेंड्स होते हैं उनके ऊपर भी शक करता है। उसको लगता है जो मेरे बेस्ट फ्रेंड्स हैं, जो मेरे रिलेटिव्स हैं, वो ही मेरे दुश्मन हैं। और एक इसमें डिल्यूजन सुसाइड इम्पेल टू कमिट बाय ड्राउनिंग, और उसको लगता है कि ये सारे लोग जो मिलके मुझे कंपेल कर रहे हैं कि मैं मर जाऊँ, मैं सुसाइड कर लूँ। ठीक है, एक ये रूब्रिक हो गया इसका डिल्यूजन। और उसको अलग अलग अजीब अजीब सी चीज़ें दिखती हैं, घोस्ट दिखते हैं, स्पेक्टर्स दिखते हैं, अजीब अजीब सी आवाज़ें सुनाई देती हैं। इसमें इस तरह के भी बड़े सारे रूब्रिक्स हैं। डिल्यूजन स्पेक्टर्स, घोस्ट, स्पिरिट्स, डिल्यूजन हैज़ विजन्स, डिल्यूजन वॉइस हियरिंग, डिल्यूजन कॉल समवन कॉल्स, उसको लग रहा है जैसे कोई उसको बुला रहा है। और एक इसमें रूब्रिक है डिल्यूजन टॉलर थिंग्स ग्रो टॉलर, उसको लगता है लंबी चीज़ लंबी होती जा रही है। और डिल्यूजन लॉन्गर सीम्स लॉन्ग्स, ठीक है, एक ये रूब्रिक है। और उसको लगता है मुझे ठगा गया है, मुझे चीट किया गया है, दोस्तों पे भी शक करता है। कवार्डाइस होता है ये, बहुत कायर होता है और डिसीटफुल होता है, धोखेबाज होता है, क्योंकि ये खुद भी वैसा ही होता है और इसको ऐसे ही लगता है कि सारे ऐसे ही हैं। डिल्यूजन एक्सपेक्टिंग बैड न्यूज़, को लगता है कुछ ना कुछ बुरी खबर मिलेगी मुझे। और इसके एलिमेंट्स हैं एलिमेंट्स फ्रॉम ऑफेंडेड, एलिमेंट्स फ्रॉम ग्रीव, एलिमेंट्स फ्रॉम बैड न्यूज़। फियर्स क्या है इसके? एनिमीज, अलोन, शाम को और रात की इसकी एग्रीवेशन है, इवनिंग नाइट में। तो इसको रात में और शाम को अकेला बिल्कुल नहीं रह सकता, अकेला से इसको डर लगता है। फियर ऑफ मिसफॉर्च्यून, फियर बीइंग पॉइजन, उसको लगता है कि लोग मुझे जहर दे के मार देंगे। फियर ऑफ एविल, फियर ड्राइविंग प्लेस फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, मतलब एक से दूसरी जगह जाता रहेगा डर के मारे, घबराहट के मारे। ठीक है, और इसका एंगर बहुत ज़्यादा होता है। ड्रोसेरा का बहुत ही ज़्यादा एंग्री मेडिसिन है, वायलेंट होता है, रेज होता है इसमें, और आपे से बाहर हो जाता है इसका गुस्सा, ऐसा होता है। तो इसमें एक रूब्रिक है एंगर, वायलेंट ईजली, एंगर बिसाइड्स वन सेल्फ बीइंग, मतलब अपने आपे से बाहर हो जाता है। एंगर, वायलेंट, ईजली ट्रिफल, छोटी छोटी चीज़ों पे गुस्सा आएगा। रेज एट ट्रिफल, छोटी छोटी चीज़ों पे रेज, मतलब आउट ऑफ कंट्रोल वाला गुस्सा, उसको रेज बोलते हैं। इरिटेबिलिटी एट कन्वर्सेशन, 4-5 लोग बात करें उसमें इरिटेबिलिटी होएगी। और जब ये सब कंडीशन होती है तो वो करता क्या है? तो जैसे हमारा ड्रोसेरा प्लांट होता है, वो प्लानिंग करता है खुशबू से और उससे अट्रैक्ट करता है इंसेक्ट को। तो ये भी, इसका माइंड भी ऐसे ही होता है, ये प्लानिंग करता है, प्लानिंग बहुत तरह की प्लानिंग्स करता है। तो इसमें रूब्रिक्स है प्लान्स, मेकिंग मैनी, कैरिंग आउट, इंसिस्ट ऑफ, और मतलब प्लानिंग भी करता है और कोशिश करता है इसको मैं ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई कर सकूँ और मतलब लागू कर सकूँ ऐसे प्लान्स को जिससे मुझे कुछ रिजल्ट मिले।
ऑब्स्टिनेट प्लान्स इन एग्जीक्यूशन ऑफ मेच्योर प्लान्स बनाता है ना, और इंसिस्ट करता है कि मैं इसको अप्लाई कर सकूं। और इसके अंदर परसिवरेंस भी है जैसे एकोनाइट में होती है, और पर्टिनेसिटी भी है जैसे स्पॉन्जिया में होती है पर्टिनेसिटी, जिद के साथ जुड़ जाता है और अपने एनिमीज़ सभी के लिए, मतलब जो चीज़ ठान लेता है वो करता है, छोड़ता नहीं उसको जल्दी से। और एनिमीज़ जो होते हैं वो आप मतलब डायरेक्ट एनिमीज़ भी हो सकते हैं, कुछ बीमारी हो गई है इसको, मतलब इसको बीमारी भी एनिमीज़ लग सकती हैं कि बीमारियों ने मुझे घेर लिया है और वो मुझे परेशान कर रहे हैं, मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रही है बीमारी, तो वहाँ पे भी आप एनिमीज़ एज अ डिजीज़ को भी एज अ एनिमी आप ले सकते हैं, बैक्टीरिया वायरस को। ठीक है, तो इसका एक डिफरेंशियल डायग्नोसिस करेंगे हम एगैरिकस के साथ। एगैरिकस भी काफ़ी मिलता जुलता है। एगैरिकस में एक रूब्रिक होता है, डिल्यूजन स्मॉल होल appears to be a frightful chiasm। ठीक है, तो एगैरिकस को क्या लगता है कि छोटी सी बीमारी उसको बहुत बड़ी लगती है, मतलब उसको अगर एक छोटा सा पिंपल हो गया तो उसको लगेगा मुझे तो कैंसर हो गया। तो ये एक रूब्रिक है इसका, बहुत ही पिक्यूलियर, और मतलब इतना ज़्यादा इसको फील होता है, फिर ये एक दिन में 4 डॉक्टर को दिखा देगा, एक ही बीमारी के लिए उसको 10 डॉक्टर दिखा रहा है, तो इस तरह के हाइपोकॉन्ड्रियक इसको मतलब फीलिंग आ जाती है। तो जो एगैरिकस होता है वो भी बहुत प्लान्स बनाता है, वो बोल्ड प्लान्स बनाता है और रिवेंजफुल प्लान्स बनाता है जिससे दूसरों को नुकसान पहुंचता है। मगर इसमें जो है हमारा ड्रोसेरा में ये कोई रिवेंज, इस कोई भी रूब्रिक इसका रिवेंजफुल नहीं है, तो वो इस तरह के प्लान्स नहीं बनाता, वो बस प्लान्स बनाता है और उसको एग्जीक्यूट करने की कोशिश करता है। जो एगैरिकस है वो रिवेंजफुल प्लान्स और बोल्ड प्लान्स बनाता है, ये डिफ्रेंशिएशन है। तो ड्रोसेरा जो होता है, ही वॉन्ट्स कंपनी, इवनिंग एग्रेवेशन, अलोन वाइल एग्रेवेशन है, एम्लोरेशन बाई कंपनी, होल्ड बीइंग एम्लोरेशन, कोई उसको पकड़ के रखे संभाले तो उसको एम्लोरेशन है। बेड डिज़ायर टू रिमेन इन बेड, मतलब सारा दिन उसको मन करता है मैं बेड पे ही पड़ा रहा हूँ, कुछ करने का मन नहीं करता। इंडिफरेंस टू जॉय ऑफ अदर, दूसरों को खुश देख के उसको इंडिफरेंस फीलिंग आती है, इंडिफरेंस जॉयलेस होता है। एंग्जाइटी इवनिंग नाइट एंग्जाइटी, इसमें कौन कौन सी एंग्जाइटी नाइट इवनिंग है, एंग्जाइटी बिजनेस है, एंग्जाइटी ड्राइविंग प्लेस टू प्लेस है, एंग्जाइटी हाइपोकॉन्ड्रियकल है। और एक मेडिसिन और है रस गुलाब्रा नाम की एक मेडिसिन है, जिससे इसकी डिफरेंशियल डायग्नोसिस में बताऊंगी। काफ़ी मिलती जुलती दवाइयाँ हैं ये भी, क्योंकि उसमें भी बिट्रेड और डिसीव्ड फीलिंग होती है, उसको भी लगता है मुझे धोखा दिया है, मुझे बैक स्टेप किया है, लोगों ने मुझे बिट्रे किया है। मगर वो क्या चाहता है, वो चीज़ें ये अपनी बताता है मेरे साथ ऐसे हुआ वैसे हुआ, मगर वो चाहता है कि मुझे कोई सिंपैथी दे, कोई कंसोल करे, है ना, तो इसलिए वो बताता है। और ड्रोसेरा क्या करता है, वो प्लान बनाता है, जब उसके साथ ऐसा होता है तो वो प्लानिंग करता है, और वो उसको क्या चाहिए, उसको सिंपैथी चाहिए। तो ये डिफरेंस है दोनों में। तो ये मैंने 3 मेडिसिन आज बता दी आपको, लंबी हो गई बहुत ज़्यादा वीडियो क्योंकि थोड़ा डीप में थी स्टडी। तो आप सभी जो है होम्योपैथिक डॉक्टर्स जो भी सुन रहे हैं, आप ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अगर आपको मेरी लर्निंग अच्छी लगी तो, और जितने भी आपके होम्योपैथिक डॉक्टर्स के ग्रुप्स बने हुए हैं उसमें भी शेयर कर सकते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नॉलेज मिल सके। और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अच्छी से अच्छी वीडियोस बनाऊँ। आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कि मैं अपनी वीडियोस में और क्या सुधार ला सकती हूँ, क्योंकि अभी मैंने स्टार्ट किया, अभी बहुत सारे सुधार की ज़रूरत है, मुझे भी पता है। तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, ताकि जो भी न्यू मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।